أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم ولا أقسم بالنفس اللوامة. حضرات گرامی, اللہ سے سچی پکی محبت بلکہ عشق اور اللہ تبارک تعالیٰ سے سب کچھ ہونے کا یقین رکھنا اور غیر اللہ سے کچھ نہ ہونے کا پورا یقین رکھنا ہم ایمان والوں کی ذمہ داری ہے. عشق الہی کے بعد عشق نبی اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور عقیدہ رکھنا یہ ایمان والوں کا جزء لا ينفك ہے. اگر کوئی آدمی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور عقیدت نہیں رکھتا ہے تو اس کا ایمان ہی معتبر نہیں ہے. لہذا ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی تعریف و ثنا کے بعد اگر روئے زمین پر کوئی بھی اللہ کے بعد اگر تعریف اور نعت کے مستحق ہے تو ہمارے اور آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. لہذا اب نعت نبی پیش کرنے کے لیے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں نذرانے عقیدت پیش کرنے کے لیے مدھوبنی کی سرزمین سے جامعت المحسنات کے ناظم محترم جناب مولانا محمد آفتاب عالم صاحب قاسمی کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں نذرانے عقیدت پیش کریں. حضرت مولانا محمد آفتاب عالم صاحب قاسمی. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرات محترم, آئیے بغیر کسی تاخیر و تمہید کے میں دو تین اشعار پڑھتا ہوں آپ کے سامنے. لیکن اس سے قبل رسالت معاب تاجدار بتھا جناب محمد الرسول اللہ سب کہیے صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں, اور جن کو جو درود یاد ہو پڑے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. میرے محترم, حضرت ناظم جلسہ نے آپ سے ایک بات گزارش کی, اگر آپ کو برا نہ لگے تو ادباً میں بھی آپ سے گزارش کروں کہ حضرت کا جو حکم ہے آگے آنے کا, تھوڑا آگے آ جائیے, کرسی چھوڑ دیجئے, زمین پکڑیے اور زمیندار بنیے. آگے آ کر کے بیٹھیں گے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوگا, پیچھے جو جگہ خالی ہے وہ بھی پر ہو جائے گا. کرسی تو کوئی چھین لے گا, دعا کرے کہ کرسی بھی چھن جائے, لیکن زمین پکڑیے, زمیندار بنیے. بہر کیف میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, آپ ملاحظہ فرمائیں, جس میں آپ کی دلجوئی بھی ہے اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے. محفل سر ورے انبیاء کو محفل سرور انبیاء کو کہہ دیجئے سبحان اللہ, کہ محفل سرور انبیاء کو ان کے شیدا سجائے ہوئے ہیں,
महफिल सरवर अंबिया को, महफिल सरवर अंबिया को, महफिल सरवर अंबिया को, उनके शैदा सजाए हुए हैं। अल्लाह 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 जमीन पर फरिश्ते, अल्लाह अल्लाह जमीन पर फरिश्ते, आसमानों से आए हुए हैं। अल्लाह अल्लाह जमीन पर फरिश्ते। माशाअल्लाह, आपके जर्रा नवाजी का शुक्रिया। और लगता है कि मजमा और यहाँ के लोग जिंदा दिल हैं। मैं शेर को फिर पढ़ता हूँ आपके सामने। महफिल सरवर अंबिया को, उनके शैदा सजाए हुए हैं। अल्लाह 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 जमीन पर फरिश्ते, आसमानों से आए हुए हैं। जज़ाकअल्लाह। और ये शेर आप आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को जहन में रखें और मक्का की वादियों को। के दुश्मनाने नबी रह गुजर में, दुश्मनाने नबी रह गुजर में, उनके कांटे बिछाए हुए हैं। दुश्मनाने नबी रह गुजर में, दुश्मनाने नबी रह गुजर में, उनके कांटे बिछाए हुए हैं। और उन पर भी बख्शिश का दरिया, और उन पर भी बख्शिश का दरिया, मेरे आका बहाए हुए हैं। और उन पर भी बख्शिश का दरिया, देख कर उन को ए मेरे प्यारे, देख कर उन को ए मेरे प्यारे, दम बखुद हैं ये सारे नजारे, देख कर उन को ए मेरे प्यारे, चांद सूरज, चांद सूरज फलक के सितारे, चांद सूरज फलक के सितारे, सब के सब यूं लजाए हुए हैं। अल्लाह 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 जमीन पर फरिश्ते, आसमानों से आए हुए हैं। और ये शेर बतौर खास मैं तमाम मजमा के हवाले अर्ज करता हूँ, पेश कर रहा हूँ। हमें आमीन कहना चाहिए। इरशाद हो, इरशाद के कल कयामत में करना नरसवा, बख्श दे मेरी उम्मत
امت کو مولا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی فریاد ہے اللہ سے کہ کل قیامت میں کرنا نرسوا بخش دے میری امت کو مولا کل قیامت میں کرنا نرسوا بخش دے میری امت کو مولا بارگاہ الہی میں آقا بارگاہ الہی میں آقا ہاتھ اپنے اٹھائے ہوئے بارگاہ الہی میں آقا ہاتھ اپنے اٹھائے ہوئے زمین پر فرشتے آسمانوں سے آئے ہوئے ہیں محفل سرور انبیاء کو ان کے شیدا سجائے ہوئے ہیں میں دو تین شعر پڑھتا ہوں آپ کے سامنے جو لوگ طیبہ جانے کی تمنا رکھتے ہیں میں ان تمام لوگوں کو شریک کرتا ہوں حضرت اگر اجازت ہو تو دو تین شعر وقت کو میں دیکھ رہا ہوں ارشاد ارشاد یا رب تو عطا کر دے سب کہیے آمین یا رب تو عطا کر دے سوگات مدینے کی یا رب تو عطا کر دے سوگات مدینے کی یا رب تو عطا کر دے یا رب تو عطا کر دے سوگات مدینے کی لکھ دے میری قسمت میں لکھ دے میری قسمت میں ایک رات مدینے کی لکھ دے میری قسمت میں ایک رات مدینے کی آمین کہیے کہ یا رب تو عطا کر دے سوگات مدینے کی لکھ دے میری قسمت میں لکھ دے میری قسمت میں ایک رات مدینے کی اے تشن لبو آؤ سیراب کرو خود کو تمام محبت کرنے والوں کی نظر کہ اے تشن لبو آؤ سیراب کرو خود کو کاری صفح اللہ صاحب کہ اے تشن لبو آؤ سیراب کرو خود کو اے تشن لبو آؤ اے تشن لبو آپ کرو خود کو کہ زمزم کے برابر ہے زمزم کے برابر ہے برسات مدینے کی کہ زمزم کے برابر ہے برسات مدینے کی اور یہ شعر آپ لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں اور عرض کرتا ہوں کہ مدت سے ہے دل ان کی چوکھٹ کا تمنائی ہے نا بھائی ارے طیبہ جانا چاہتے ہیں کہ نہیں کوئی مومن ہے جو اس کی چوکھٹ کا تمنا نہ رکھتا ہو کہ مدت سے ہے دل ان کی چوکھٹ کا تمنائی مدت سے ہے دل ان کی چوکھٹ کا تمنائی مدت سے ہے دل ان کی
मुद्दत से है दिल उनकी चाखट का तमन्नाई के रख दे मेरी झोली में, के रख दे मेरी झोली में खैरात मदीने की, के रख दे मेरी झोली में खैरात मदीने की। आपको और भी जोशीले अंदाज में शेर का इस्तकबाल करना चाहिए था मेरे बुजुर्गों। मैं एक बार फिर पढ़ता हूँ और आपके जज्बात को उभारना चाहता हूँ। के मुद्दत से है दिल उनकी चाखट का तमन्नाई, के मुद्दत से है दिल उनकी मुद्दत से है दिल उनकी चाखट का तमन्नाई, के रख दे मेरी झोली में, के रख दे मेरी झोली में खैरात मदीने की। और ये आखिरी शेर शाद हो शाद, के रख दे मेरी झोली में खैरात मदीने की। और ये आखिरी शेर सुने आप इस कलाम का, के आप अपनी समात को पाकीज़ा बना लीजिए। इस शेर के अंदर मैं आपसे पेश करना चाहता हूँ कि जब हम इस महफिल में बैठे हैं तो कम से कम इस्तग़फ़ार ज़रूर कर लें ताकि अल्लाह हमारे आज की इस मजलिस को कबूल कर ले। के आप अपनी समात को पाकीज़ा बना लीजिए, आप अपनी समात को पाकीज़ा बना लीजिए, आप अपनी समात को आप अपनी समात को पाकीज़ा बना लीजिए। आओ आओ मैं सुनाता हूँ एक नात मदीने की, आओ मैं सुनाता हूँ एक नात मदीने की। यार अब तू अता कर दे सौगात मदीने की। और दो शेर पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ। सिन्फे सुखन में कहिए सुभान अल्लाह, बस दो शेर सुनाऊंगा आपको ताकि वक्त कम है। कि सिन्फे सुखन में, सिन्फे सुखन में नात का कहना सबके बस की बात नहीं, असिन्फे सुखन में नात का कहना सबके बस की बात नहीं, असिन्फे सुखन में, असिन्फे सुखन में नात का कहना रे सब बस की बात नहीं। अशान नबी को, अशान नबी को फिक्र मिलाना सबके बस की बात नहीं, अशान नबी को फिक्र मिलाना सबके बस की बात नहीं। और ये नौजवानों के हवाले ये शेर, के खिदमत का दा वा तो करे हैं यूं तो जहां में हर कोई। आप मक्का के उस वादी को और उस बुढ़िया के वाक्य को जहन में रखे शेर के अंदर इसी को पेश किया गया है।
के खिदमत का दा वा तो करे हैं यूं तो जहां में हर कोई खिदमत का दा वा तो करे हैं यूं तो जहां में हर कोई खिदमत का दा खिदमत का दा वा तो करे हैं रे यूं तो जहां में हर कोई अपर बुढ़िया के अपर बुढ़िया के गठर को उठाना सबके बसे की बात नहीं अपर बुढ़िया के गठर को उठाना सबके बसे की बात नहीं। और ये शेर मैं अपनी माँ और बहनों के हवाले अर्ज कर रहा हूँ और तारीख इस्लाम के अंदर आलिम रब्बानी की जुबानी हम आज तक सुनते चले आए हैं कि इस्लाम के अंदर जो सबसे पहले खून का नजराना पेश किया और खून से इस इस्लाम को सींचा है वो कोई और नहीं बल्कि हमारी और आपकी माँ और बहन है ना। आप समाप्त करें, मैं अपनी माँ के हवाले कर रहा हूँ कि 70 साल कह दीजिए सुभान अल्लाह के 70 साल बीबी सुमैया तेरी हिम्मत क्या कहने 70 साल बीबी सुमैया रे तेरी हिम्मत क्या कहने 70 साल बीबी सुमैया रे तेरी हिम्मत क्या कहने के 70 साल के 70 साल बीबी सुमैया रे तेरी हिम्मत क्या कहने बरछा खा कर ईमान बचाना सबके बसे की बात नहीं बरछा खा कर ईमान बचाना सबके बसे की बात नहीं। नाजिम साहब 500 रुपया दिया सेक्रेटरी साहब ने तो शेर तो मदरसा की तरफ से पढ़ना ही पड़ेगा। मैं हजरत मौलाना महफूजुर रहमान साहब की तरफ से जो पेश कर रहा हूँ ये आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ फिर इंशाल्लाह दोबारा मौका मिलेगा तो पढ़ूंगा आपके सामने और समाप्त करें कि जिनको खुदा तो जिनको खुदा तो फीक दे उनके रे बच्चे पढ़ते हैं वरना के जिनको खुदा तो फीक दे उनके रे बच्चे पढ़ते हैं वरना। आपकी तवज्जो चाहता हूँ आखिरी शेर है कि जिनको खुदा तो फीक दे उनके रे बच्चे पढ़ते हैं वरना के जिनको खुदा तो जिनको खुदा तो फीक दे उनके रे बच्चे पढ़ते हैं वरना सच तो ये है सच तो ये है सच तो ये है कुरान पढ़ाना सबके बस की। माशाअल्लाह बहुत खूब। हज़राते गिरामी ये थे मद्दाहे रसूल सच्चे पक्के आशिके नबी हजरत मौलाना मोहम्मद आफताब आलम साहब कासमी। इंशाअल्लाह फिर मैं दोबारा दावत दूंगा उस वक्त जब दस्तार बंदी हो जाएगी उसके बाद
हिफ्ज़े कुरान की फजीलत पर और मुनाजात पढ़ने के लिए इंशाअल्लाह मैं दोबारा उन्हें आपके सामने लाऊंगा, क्योंकि वक्त कम है और आप हजरात का जोश वलवला दीन के खातिर देखने के एतबार से काबिल दाद भी है, काबिल दीद भी है। अल्लाह तबारक ताला आप तमाम हजरात के आने को कबूल और मंजूर फरमाए। लेकिन भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये जमाना वाह वाह से ज्यादा आह आह करने का है, अल्लाह से रोने और गिरगिराने का है, अल्लाह से मांगने का है, अल्लाह से ताल्लुकात उस्तवार करने का है। इसलिए अब हजरात उलमाए किराम के बयानात से हम मुस्तफीद होंगे, उससे पहले अपने दिल में ये ठान लीजिए कि जिन गुनाहों की बचने की तरफ वो तवज्जो दिलाएं, उससे सच्ची पक्की तौबा और इस्तिगफार करके जाएं। माँ और बहनों को जिन बातों के करने का हुक्म दिया जाए, उसके करने का पुख्ता इरादा कर लिया जाए। जिन चीजों से बचने की तलकीन कराई जाए, उन चीजों से बचने का मुकम्मल पुख्ता इरादा कर लिया जाए, तब ये जलसे का माहसल खुलासा है। इसलिए भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, हम और आप हालात का रोना रो रहे हैं, लेकिन हमको और आपको जलसा से ये पैगाम लेना है कि इंशाअल्लाह अल्लाह से हम मजबूत रिश्ता उस्तवार करेंगे, अपने मदारिस से, मसाजिद से, उलमाए किराम से, अपने बुजुर्गों से सच्ची और पक्की मोहब्बत रखेंगे और मदरसे को हर एतवार से परवान चढ़ाएंगे और कभी भी मदरसे के ऊपर कोई आंच नहीं आने देंगे। मदरसा की जब भी कोई जरूरत सामने आएगी, इंशाअल्लाह उस जरूरत में हम बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, इंशाअल्लाह लेंगे ना। अभी हम लोगों ने खूब दाद दिया है, अभी हम लोगों ने शायर इस्लाम मद्दाहे रसूल को बहुत दाद से नवाजा है, यकीनन ये मोहब्बत की दलील है। लेकिन जिस मरकज से हमने और आपने फायदा उठाया, हमारे बच्चों ने हिफ्ज़े कुरान और नाज़रे कुरान पढ़ा, अगर उस मदरसे की कोई जरूरत हो, मदरसे के ताउन और इमदाद का मामला हो, तो ऐसे मौके पर भी हम तमाम लोगों को बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए। और आपके लिए ये सआदत की बात है कि हमारा पैसा किसी मदरसे और मस्जिद में लग जाए, इसलिए बड़ा अच्छा माहौल बन गया है। क्या ही अच्छा होता कि अभी हम लोग अपने अपनी जेब में हाथ डालें और अपने अपने जेब में हाथ डाल के चंद छोटे छोटे बच्चे अपनी मां बहनों की तरफ भी चले जाएं और मदरसे की मद में, मदरसे की तरक्की के खातिर हम लोगों से जितना हो सके बढ़ चढ़ करके अल्लाह के दरबार में बुजुर्गों के सामने मदरसे के ताउन और इमदाद के लिए आइए और आ करके इंशाअल्लाह फिर उसके बाद हम आलिम रब्बानी हज़रत मौलाना मुफ्ती महफूजुर रहमान उस्मानी साहब, ये कासमी साहब को मैं दावत इंशाअल्लाह दूंगा। उससे पहले आप हजरात से दरखास्त है कि जल्दी जल्दी अपने जेब में हाथ डालिए और मदरसे के लिए इमदाद। सब उठेंगे तो अफरा तफरी हो जाएगी। आ जाइए, जल्दी जल्दी जेब से निकालिए और मस्जिद की तरक्की के लिए और मदरसे के हर एतवार से उसको हमारे सेक्रेटरी साहब, नाजिम साहब अपने खून लहू से उसे सींचते हैं। आप हजरात के ताउन से, माँ और बहनों से भी ये दरखास्त करते हैं कि बहुत कम वक्त रह गया है, इसलिए माँ और बहनों से भी ये दरखास्त करते हैं कि मदरसे का ताउन जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके करें, इंशाअल्लाह फिर अभी कीमती बयान होगा। उससे पहले मैं ये दरखास्त करता हूँ कि 5 मिनट हमारे कारी साहब हजमर आफ्ताब आलम साहब कुछ अशार पढ़ते रहें, ताकि मजीद 5 मिनट में ये काम हो जाए। आइए जल्दी तशरीफ लाइए। अब जो आए वो मदरसे की मद में, आपके लिए जो रकम आएगी वो भी मदरसे ही मद में इंशाअल्लाह। आइए तशरीफ लाइए जल्दी। आप हजरात सुनते भी रहें और जम के करते भी रहें। अफरा तफरी का माहौल मत बनाएं, अपनी जेब से रकम निकाल करके रखें। हमारे तलबा वहां पहुंचेंगे
आप जो है इमदाद कीजिए, ताउन कीजिए बुजुर्गों के सामने, बुजुर्गों को भी आप गवाह बनाएंगे और अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरों के बनने बनाने तरक्की देने में इंशाअल्लाह हम लोग हिस्सेदार बनेंगे। हयात मौला आफ्ताब आलम साहब कासमी। मैं दो तीन अशआर पढ़ता हूँ, आपका माइक बहुत अच्छा, थोड़ा सा हल्का इसको बढ़वा दीजिए अगर आसानी से हो सके तो। इनकलाबी अशआर मैं पढ़ रहा हूँ, ये हुक्म हुआ है, इत्तफाक है, मेरे दिल के अंदर ये बात आई थी और कई मर्तबा मेरी जिंदगी के साथ यह हादसा रहा कि मैं नात पढ़ते हुए मदरसे या मस्जिद का ताउन किया करवाता हूँ। आप शेर से महजूज भी हों और दिल खोल करके ताउन करें, अगर इजाजत हो तो मेरे हाथ से दया और नाम के साथ मैं शार पढ़ूं और उसके बाद ताउन हासिल करूं। हर गली में बस यही पर चार होना चाहिए, हर गली में बस यही पर चार होना चाहिए। 500 से 50 से कम नहीं चलेगा भाई, इस पर कम से कम एक जीरो डाल ही दीजिए आप लोग, देखते हैं कि कौन आते हैं हमारे जानिब। के हर गली में बस यही पर चार होना चाहिए, के इल्म व फन का गर्म अब फन का गर्म अब बाजार होना चाहिए, हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए। बहुत खूब बहुत खूब, जज़ाकअल्लाह। और ये शेर सुने, आज तक हम दूसरे के हवाले और दूसरे के सहारे जी रहे हैं, नतीजा बगैर कहे हुए आप महसूस करेंगे इस अशआर के अंदर कि आज हम कहाँ थे और कहाँ आ गए। कि कब तलक चढ़ते रहोगे गैर की कश्ती पर तुम, कब तलक चढ़ते रहोगे गैर की कश्ती पर तुम, कब तलक चढ़ते रहोगे गैर की कश्ती पर तुम, के तैर करी खुद ही समंदर, तैर करी खुद ही समंदर, तैर करी खुद ही समंदर पार होना चाहिए, हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए, हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए। इल्म फन का गर्म अब बाजार होना चाहिए। और आज जो हमारे मुल्क की हालत है आप देखें इसको, के आतिश नफरत से गुलशन जल रहा है मुल्क का, जल रहा है मुल्क का, आतिश नफरत से गुलशन जल रहा है मुल्क का। आज उलमाए किराम का पैगाम और खुद नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि लोगों तुम में सबसे अच्छा इंसान है जो लोगों को नफा पहुंचाने के लिए, खैरुन्नास मन यनफउन्नास। आज इस्लाम हमारा तलवार से नहीं बल्कि अखलाक हसना से फैला है। आप समाप्त कीजिए शेर को, के आतिश नफरत से गुलशन जल रहा है मुल्क का, जल रहा है मुल्क का,
आतिश नफरत से गुलशन जल रहा है मुल्क का, हिंद में अब एक दूसरे से, हिंद में एक दूसरे से, हिंद में एक दूसरे से प्यार होना चाहिए। हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए। और हजरत मौलाना मुजाहिद इस्लाम साहब की इजाजत लूं तो मैं अपने पीर हजरत मौलाना महमूदुल हसन साहब के हवाले एक शेर अर्ज करूं। जरूर जरूर आप इसका वालेहाना इस्तकबाल करेंगे इंशाअल्लाह। मैं इस जज्बे के साथ आपको सामने पेश कर रहा हूं कि मुल्क हिंदुस्तान का नक्शा बदल ही जाएगा। कहिए इंशाअल्लाह के मुल्क हिंदुस्तान का नक्शा बदल ही जाएगा, मुल्क हिंदुस्तान का नक्शा बदल ही जाएगा। के रहे नमा महमूद जैसा, रहे नुमा महमूद जैसा, रहे नुमा महमूद जैसा दो चार होना चाहिए। हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए। और ये शेर मैं अपने नौजवानों के हवाले कर रहा हूँ, बर्मा पट्टी बंगारी के। आप इससे ज्यादा जोशीले अंदाज में शेर का आप जो इस्तकबाल करें कि मुल्क हिंदु मुल्क के तूफान का रुख मोड़ने के वास्ते, मुल्क के तूफान का रुख मोड़ने के वास्ते, मुल्क के तूफान का रुख मोड़ने के वास्ते, हासिला इस कौम का, हासिला इस कौम का बेदार होना चाहिए। हर गली में बस यही प्रचार होना चाहिए। और ये आखिरी शेर जो आज वक्त का तकाजा है और दबे लफ्जों में ही सही, लेकिन ये आवाज हमारे कानों से टकरा रही है और आपके कानों तक पहुंच रही है, मैं पहुंचाना चाहता हूं कि जज्बाए शौके सलाहुद्दीन अय्यूबी लिए, जज्बाए शौके सलाहुद्दीन अय्यूबी लिए, जज्बाए शौके सलाहुद्दीन अय्यूबी लिए, बांध कर सर पर कफन, बांध कर सर पर कफन तैयार होना चाहिए। जज्बाए शौके सलाहुद्दीन अय्यूबी लिए, बांध कर सर पर कफन, बांध कर सर पर कफन तैयार होना चाहिए। हर गली में बस यही पर चार होना चाहिए, के इल्म फन का गर्म अब बाजार होना चाहिए, इल्म फन का गर्म अब बाजार होना चाहिए। माशाल्लाह बहुत खूब, जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। हजरत गिरामी, हम आपके औकात की रियायत करना जानते भी है और रियायत करना हमारे ऊपर लाजिम और ज़रूरी भी है।